हाय गाइस, ये है लॉकडाउन का हमारा सफ़र टुवर्ड्स पनवेल की। और ये है सागर राजभर जो आने से मना कर रहे हैं। इसे मना लो, जल्दी आने के लिए राज़ी कर दो। गाइस, अब ये दो पार्टनर्स सुमित एंड सुमेश हम रेडी हो रहे हैं। हम और कितने का राह देख रहे हैं। अगर वो आने के बाद हम फिर से यहाँ से टूर निकलेगी आगे की ओर की पहुँचे। और ये जो धबधबा है वहाँ पर हम लोग आए हुए हैं अभी फ़िलहाल। ये हमारे कन्हैया जी, बलिराम जी हाय कर रहा है। सुमित जी ये फूडी ब्लॉगर है, काफ़ी सारा खाना खाते हैं। और हमारे सुमित जी फाइनली वी आर देयर। ये जो छोटा सा कस्बा है पनवेल में, वहाँ पर ये एक फार्म हाउस नहीं, वाटरफॉल बोल दीजिए, फार्म हाउस भी है वहाँ पर। जैसे आपको अगर चाहिए तो यहाँ पर मिल सकता है। ये हमारे तुषार सावले जिन्होंने हमें लाया है कामोटे से, इनके घर पर नाश्ता भी हमने किया। तैयारियाँ कर रही है अभी आगे। अरे हमारे सबसे छोटे आदमी कन्हैया लाल जी। वाटरफॉल बात कर रहे हैं। और हम यहाँ पर आ गए। अब हम यहाँ पर एंजॉय करने वाले हैं, तो आपको बाद में देखते हैं। बाय। दिस इज द वाटरफॉल भी आई वाज टॉकिंग अबाउट। और हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं पनवेल के एक छोटे से कस्बे में। और हम यहाँ पर अभी जाकर एंजॉय करने वाले हैं। तो होप सी यू लेटर एंजॉय करने के बाद। थैंक यू सो मच।
स्टेप आउट हो रहे बाइक लेकर घर की ओर रवाना हो रहे। पहले एक चाय पियेंगे, चाय की चुस्की, देन उसके बाद फिर से घर की ओर रवाना करेंगे। एक अमृतुल्य चाय, जैसे हमारे चाचा ने कहा, अमृतुल्य चाय का हम स्वाद लेंगे। उसके बाद फिर आगे की ओर प्रस्थान करेंगे। ये सारा व्यू, नॉट एंड ऑफ दिस वीडियो, और भी बहुत कुछ आना बाकी है भाई।